ये वेस्ट बंगाल से हैं, इनको सर्वाइकल ऑपरेटेड थे। कब कराया था आपने? 2000 6 साल पहले कराया था आपने। 6 साल पहले ऑपरेशन करा चुके थे आप। तो अब कैसा है आपका? अभी तो मोटा मोटी ठीक है सर, पहले से ठीक है। फर्स्ट प्रॉब्लम पूरा मैंने। देखिए, जिनको सर्वाइकल के अगर ऑपरेशन कराने की सोच रहे हैं तो इसमें साइड इफेक्ट बहुत होते हैं, जिसकी वजह से लंबर वाला धड़ा आपका पूरा काम करना बंद कर देता है प्रॉपरली। तो आपको जो वीकनेस थी पैरों में, अब कैसी है? अभी तो मोटा मोटी ठीक है सर। ठीक है। तो कैसा लग रहा है आपको अब? अभी बढ़िया चलना ठीक है। ठीक है, एक बार चल के दिखाओ, आप भी चल के दिखाइए, झुक के दिखाओ, उछल कूद के दिखाइए, उछल के दिखाइए। वेस्ट बंगाल से आना दूर बेकार तो नहीं हुआ? ना खड़ी वही थोड़ा सा ठेकाता है सर। ठीक है, ठीक है। और ठीक है, और जो भी वीडियोस देख रहे हो तो आप व्हाट्सएप नंबर जो दे रखा है उसमें व्हाट्सएप करिएगा, एड्रेस मिल जाएगा।